हेलो दोस्तों, हमारे चैनल आयुर्वेदिक टिप्स में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको बलगमी खांसी के लिए एक आयुर्वेदिक प्रयोग बताना चाहूँगा। बताने से पहले दोस्तों, मैं आपसे गुजारिश करना चाहूँगा कि यदि आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं हम उस आयुर्वेदिक प्रयोग के बारे में। दोस्तों, जिन व्यक्तियों को खांसने पर अत्यंत कफ आता है और जिन व्यक्तियों के खांसी के कारण फेफड़े काफी कमजोर हो गए हों, तो ऐसे व्यक्तियों के लिए ये प्रयोग बहुत ही लाभदायक है। तो दोस्तों, इसमें आपको क्या चाहिए? आक के फूल, काली मिर्च, काला नमक और अदरक। तो दोस्तों, ये चारों ही चीजें आपको इस प्रयोग के लिए चाहिए। तो करना क्या है दोस्तों? सबसे पहले दोस्तों, आप आक के फूलों को लेकर उसके साथ काली मिर्च और काला नमक मिलाकर अच्छी तरह से उसे कूट लें और बारीक चूर्ण बना लीजिए। इसके बाद दोस्तों, आक के फूल मैं आपको बताना चाहूँगा कि ज़्यादा मात्रा में नहीं लेने हैं, आपको आवश्यकता के अनुसार ही उसका प्रयोग करना है। इसके बाद दोस्तों, आपको क्या करना है, जब ये अच्छी तरह से कूट कर तैयार हो जाए तब इसका बारीक चूर्ण लेकर इसे तुरंत अदरक के रस में घुटाई करें और 5-5 ग्राम की आप इसकी गोलियां बना लें। जब ये गोलियां तैयार हो जाए तो दोस्तों, एक एक गोली सुबह शाम ताजे पानी के साथ आप इसका सेवन करें। दोस्तों, नियमित रूप से सेवन करने से ही कुछ ही दिनों में आपको लाभ अवश्य होगा। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगती है, आप कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। थैंक यू।